Let's continue with next questions. Question number 7, sin square y plus cos xy is equal to pi. Question number 6, x cube plus x square y plus xy square plus y cube is equal to 81. Dono questions ek baar fir implicit hai. You cannot express y in terms of x, so these are implicit functions. Now let's start with this. Differentiate with respect to x. ध्यान रहे y is equal to नहीं लेना है जो मैंने आपको पहले बता दिया. Differentiate with respect to x. हम लोग x से differentiate कर रहे हैं. x cube का डेरिवेटिव आएगा 3x square plus यहां पे एक बार फिर ध्यान रखिएगा u into v rule हो जाएगा. तो अभी हम second term में हैं. Second term में u into v rule x square dy by dx plus y into 2x. U into v rule x square as it is, y का derivative dy by dx plus y as it is, x square का derivative 2x plus again यहां पे u into v rule. तो ये x 2y dy by dx plus y square into 1 plus y cube का derivative, you get 3y square dy by dx equal to 81 का derivative 0. 81 is a constant, so derivative 0 आएगा. पहला टर्म x cube, derivative 3x square. दूसरा टर्म x square y, u into v rule. X square as it is, y का derivative dx plus y as it is, x square का derivative 2x plus xy square, again u into v rule. X as it is, y square का derivative में 2y, power का derivative, फिर y का derivative dx, क्योंकि हम x से differentiate कर रहे हैं. Plus y square as it is, x का derivative 1. And last, plus y cube. पहले power का derivative 3y square into dy by dx equal to 0. This will give you 3x square plus x square dy by dx plus 2xy plus 2xy dy by dx plus y square plus 3y square dy by dx equal to India's invention means 0. Now, this term, these three terms are free from dy by dx. So you get 3x square plus 2xy plus y square. Then this term and this term. These three terms are with dy by dx. So take dy by dx common, you get plus x square plus 2xy plus 3y square dy by dx is equal to 0. This gives you on simplification dy by dx equal to ये term उधर जाएगा negative जाएगा minus is by 3x square plus 2xy plus y square divided by this term you get x square plus 2xy plus 3y square. बहुत ही simple से questions हैं, simple से इनका solution है. 2 mark में भी आ सकते हैं, luck रहा तो 4 mark में भी आ सकते हैं. बहुत ही simple है, लेकिन मिस्टेक होने के चांसेस यहां पे जब आप यू इनटू वी रूल अप्लाई नहीं करते हो, आप लोग क्या कर देते हो, x स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x और y का डेरिवेटिव dy by dx हो गया गलत. यू इनटू वी अप्लाई करना है, यहां पे भी यू इनटू वी अप्लाई करना है. इन बातों का आपको ध्यान रखना है. और एक मिस्टेक जो मैंने पहले बताई है, आप इसी इक्वेशन को y is equal to ले लेते हो, गलत. इस केस में नहीं लेना है. सो दिस इज द सॉल्यूशन फॉर प्रॉब्लम 6. नाउ सी फॉर प्रॉब्लम 7. हियर डिफरेंशिएट विद रिस्पेक्ट टू x. सबसे पहले साइन स्क्वायर वाई का डेरिवेटिव. अब ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है और उसमें भी पावर है 2, तो सबसे पहले उस पावर 2 का डेरिवेटिव आएगा, यू गेट 2 साइन वाई. फिर ट्रिग्नोमेट्रिक साइन का डेरिवेटिव आएगा विच इज कॉस वाई. फिर वाई का डेरिवेटिव आएगा क्योंकि डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू एक्स चल रहा है, तो ये डी वाई बाई डी एक्स प्लस कॉस एक्स वाई के डेरिवेटिव में सबसे पहले कॉस का डेरिवेटिव आएगा, सो इट इज माइनस साइन एक्स वाई. कॉस का डेरिवेटिव हो गया, फिर अंदर एक्स वाई जो इसका डेरिवेटिव आएगा, तो एक्स वाई एंगल जो है यहां पे यू इनटू वी रूल आएगा, यू गेट एक्स डिवाइडेड एक्स प्लस वाई इनटू 1 इज इक्वल टू पाई का डेरिवेटिव 0. दिस गिव्स यू साइन 2y, इसे आप साइन 2y लिख सकते हो, साइन ऑफ 2y डिवाइडेड एक्स माइनस ये x साइन एक्स वाई dy by dx और ये माइनस इनटू प्लस माइनस
y sin x y is equal to 0. इस टर्म को उधर लेके जाओ और ये टर्म इनमें डिवाइड x कॉमन ले लो. यू गेट sin 2y plus x sin x y is equal to, sorry, divided x, it is equal to y sin x y, and this gives you divided x equal to y sin x y upon sin of 2y plus x, sorry, ये minus है, minus sin x y. This is the solution. एक बार फिर यहां पे पहले पावर का डिग्री आएगा, यू गेट 2 sin y, फिर sin trigonometric का डिग्री आएगा, इट cos y, और फिर y का डिग्री आएगा क्योंकि डिफरेंशिएटिंग विद रिस्पेक्ट टू x चल रहा है, तो डिवाइड बाय dx. प्लस cos का डिग्री माइनस sin xy, एंगल में xy है, xy का डिग्री में u into v रूल अप्लाई हो जाएगा, यू गेट x डिवाइड बाय dx plus y into 1 is equal to 0. बस ये हो गया. इसके बाद ब्रैकेट ओपन हो गया, ब्रैकेट ओपन में ये माइनस साइन है, ध्यान रखिएगा, ये पॉजिटिव है तो ये दोनों टर्म नेगेटिव हो जाएंगे, इस बात का ध्यान रखने का. जिन टर्म्स में डिवाइड एक्स नहीं है, मतलब ये वाला टर्म नेक्स्ट साइड पे चले जाएगा, जिन टर्म्स में डिवाइड एक्स है वहां से डिवाइड एक्स कॉमन ले लीजिए, एंड यू गेट द फाइनल आंसर. प्लीज नोट इट डाउन.